जिसका मशीनरी के यूट्यूब चैनल में आज आपका स्वागत है। आज हम लोग टंकी कंप्रेसर का अनबॉक्सिंग करने के लिए जा रहे हैं। ये टंकी जो है 300 पाउंड का है और इसमें जो है मोटर अच्छी क्वालिटी का लगा हुआ और कंप्रेसर भी अच्छी क्वालिटी का, जो आधा घंटा में फुल टंकी हवा भरा जा सकता है। इस टंकी से 2 चक्का 4 चक्का 6 चक्का में हवा भरा जा सकता है। ये स्टील का टंकी है, काफ़ी हैवी और अच्छी क्वालिटी का है और दमदार टंकी है। टंकी में काफ़ी वेटेड है और कंप्रेसर भी ट्रांसपोर्ट का है और मोटर भी ब्रांडेड है, जिसमें 1 साल की वारंटी दी गई। काफ़ी अच्छा कंप्रेसर है, फुल फिटिंग के साथ हमारे यहाँ मिलता है। हमारे यहाँ सभी तरह के टंकी, कंप्रेसर, एयर कंप्रेसर, सर्विसिंग मशीन और उसके स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल है। लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पे संपर्क करें। ये काफ़ी अच्छी है क्वालिटी का हैवी कंप्रेसर है। थैंक यू, धन्यवाद।